फ्रेंड कैसे हो। आज हम इस बाइक की हीरो सुपर स्प्लेंडर BS6 की टाइमिंग चेन सेट करेंगे। टाइमिंग चेन की आवाज़ बहुत बुरी आ रही है, बहुत बुरी टाइमिंग चेन आवाज़ कर रही है। हम आप लोगों को पहले सुना देते हैं किस तरीके से टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही है, आप सुन लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा कितनी बुरी तरीके से टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही थी। हम पहले इसकी प्लेट खोलेंगे, फिर आप लोगों को दिखाएंगे। फ्रेंड्स, हमारी टाइमिंग प्लेट खुल चुकी है। हम आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए टाइमिंग चेन होती है और टाइमिंग चेन हमारी बहुत ज़्यादा ढीली है। किस तरीके से टाइट करेंगे आप लोगों को भी बताते हैं हम। देख लीजिए आप, चेन इसकी ढीली है। इसकी ज़्यादा बुरी आ रही है। चलिए फ्रेंड्स, हम टाइमिंग चेन इसकी टाइट करते हैं। इसकी जो बुरी नॉइज़ आ रही है, हम नॉइज़ ठीक करते हैं इसकी। यहाँ से हमारा चेन रजिस्टर होता है टाइमिंग चेन टाइट करने के लिए। यहाँ से हमें 10 नंबर का बोर्ड लगा हुआ हमने खोल लिया है। यहाँ से हम पेचेस की मदद से टाइमिंग चेन को टाइट करेंगे। अभी आप लोगों को इसकी आवाज़ सुनाएंगे, आवाज़ ठीक हुई या नहीं हुई। चलिए दोस्तों, हम इसकी ये पहले यहाँ से टाइमिंग चेन टाइट करेंगे। ये हम इसको खोल लेते हैं। ये सील्ड वगैरह दिक्कत हो रही है पेचेस से, इसको बाहर निकाल लेते हैं बॉक्स को, ताकि आराम से हमारा पेचकस लग जाए, यहाँ से चैन टाइट हो जाए बढ़िया तरीके से। चलिए हम इसकी टाइमिंग चैन टाइट कर लेते हैं चैन एडजस्टर की मदद से। आप ये देख रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, नीचे की तरफ आप करेंगे तभी टाइमिंग चैन टाइट होगी, ऊपर करेंगे तभी ढीली हो जाएगी। आप ये देखिए आवाज़ आ रही है। हमें इसकी आवाज़ ढीली के लिए हमें किसी तरीके से आवाज़ आ रही है। हम इसको नीचे करेंगे तरीके से। देखिए हमने टाइट कर लिए टाइमिंग चैन। आप साउंड सुन रहे हैं, कितनी प्यारा साउंड आ रहा है। चलिए दोस्तों फ्रेंड्स, हम पहले इसको फिट कर लेते हैं, फिर आप लोगों को दोबारा गाड़ी स्टार्ट करके दिखाएंगे, आवाज़ सुनाएंगे बाइक की आवाज़ ठीक हुई या नहीं हुई। टाइमिंग चेन की जो प्रॉब्लम थी, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी। हेलो फ्रेंड्स, हम इसको टाइट कर लेते हैं। आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाते हैं। आवाज़ पहले इतनी बुरी थी, आवाज़ ठीक हुई या नहीं हुई। देखिए हमने गाड़ी स्टार्ट कर दी है। आप देख रहे हैं कितनी प्यारी आवाज़ हो चुकी है। जो पहले बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आ रही थी, वो सारी आवाज़ें बंद हो गई हैं, क्योंकि हमारी टाइमिंग चेन ढीली थी। चेन हम टाइट कर चुके हैं। हेलो